वेलकम टू ज़ेन्स एडवेंचर। दोस्तों, मेरे पास वैक्यूम है, हम खोलेंगे। बैटरी लेके आता हूँ। ज़ेन, पीछे दीवार में क्या कर दिया तुमने? मैंने कलर कर दिया। तुमने पैकमैन और घोस्ट बनाया? हाँ। ज़ेन, तुम बैटरी लेके आ रहे हो? हाँ। ज़ेन, तुमको पता है ये वैक्यूम का नाम क्या है? तुम पढ़ सकते हो? नहीं पढ़ सकते? ट्राई करो। आप बताओ। मैं बताऊं? ये पीछे लिखा है, अब टैग पढ़ो। ओह, टैग में लिखा है स्पार्क क्रिएट इमेजिन। स्पार्क क्रिएट इमेजिन। स्पार्क क्रिएट इमेजिन। मेरे को आ गया। ओ, इसमें लाइट भी है और इसमें 2 साल के बच्चे में है। ओह, ये 2 साल के ऊपर के बच्चों के लिए है। ओह, इसमें दूसरा पीस भी है जो लाइट होता है। चलो हम लोग खोलें इसको जल्दी और देखें क्या क्या कर सकता है ये। पापा, इसको खोलो। दादी देखो, ये तो आयरन जैसे है। देखो, मैं टी-शर्ट में आयरन कर रहा हूँ। ज़ेन, यहाँ पे आओ, देखें ये वैक्यूम क्लीनर कैसे ऑन होता है। ओह, ये रहा बटन, प्रेस करो। ओह, चल नहीं रही है। मे बी बैटरी खत्म हो गई है या बैटरी डालना पड़ेगा। देखो पापा, एक बार बैटरी, ओह वो निकालना है। अब देखो ज़ेन क्या होता है, चलता है नहीं? ओह, फिर भी नहीं चल रही है। देखिए, वाव, चल पड़ी। ज़ेन, अपने दोस्तों को दिखाएं। देखो यहाँ पर वो कितने सारे स्पार्कल्स भी है, घूम रहे हैं। और देखो इतनी अच्छी लाइट भी है। शायद वो पीछे से बंद होता है। एक बार देखो पीछे। हाँ, वहाँ पर बटन है। ओ, ओ, हो गया बंद। देखो। ओ, नहीं। ज़ेन, देखो ये ढक्कन जैसा क्या है? ओह, ये निकलता है। और यहाँ पर शायद वो कूड़ा इकट्ठा होता है। ओह, ऐसे नहीं डालते, वो उल्टा हो गया। हाँ, ऐसे निकाल के ऐसे सीधा करके डालो। देखो, इसके अंदर जाता है कूड़ा। हाँ, ऐसे डालना है। तो जब वैक्यूम ऑन होगा तो कूड़ा वहाँ पर इकट्ठा होता है। Okay. Show me the brush. Okay. देखिए, इसको अपने वैक्यूम फ्रेंड हेनरी और हेटी को भी दिखाते हैं। चलें? Wow, you have a picture of Henry Hetty in the frame. We need to frame it. हाय हेनरी, हाय हेटी। देखो तुम्हारा नया फ्रेंड आ गया। देखो ये चल रहा है कैसे अच्छी से। मम्मा देखो, इसमें कूड़ा चल रहा है। देखो मम्मा। ओह माय गॉड। ओह, ये दोबारा जा रहा है ये ट्रेन।
मैं आ गया, मैं हेनरी आ गया। हेलो। I'm not sure. Wow! Whoa! ये कूड़ा निकल गया अंदर से। It went. Look. Oh, it went inside? Yeah. Good job. If you want to watch more of my video, just search for my name. Zaynn. Zaynn. Oh, Zayn, lava, lava. Lava.